कल रात शिमलापुरी से हमें एक कॉल आती है कि एक इंजर्ड डॉग उनके घर के पास भटक रहा है। हमारी टीम तुरंत वहां पहुंची और उसे रेस्क्यू किया। डॉग की टांग में फ्रैक्चर था, इसलिए उसे तुरंत हॉस्पिटल ले जाकर ट्रीटमेंट शुरू करवाया गया। अब वो सेफ है और डॉक्टर के अकॉर्डिंग वो जल्दी ठीक हो जाएगा। ये एक इंडियन स्पिट्ज डॉग है। अगर ये व्यूअर्स में से किसी एक का डॉग है तो प्लीज डीएम कीजिए, या अगर आप इस डॉग को अडॉप्ट करना चाहते हैं और इसे एक लविंग होम देना चाहते हैं तो हमें जरूर डीएम करें। आपके एक शेयर से ये अपने घर तक पहुंच जाएगा, तो प्लीज वीडियो को जरूर शेयर कीजिए।